दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको रोड कंस्ट्रक्शन में इस्तेमाल होने वाली शानदार मशीनों के बारे में बताएंगे। इन मशीनों के आने से दिनों का काम चंद घंटों में सिमट कर रह गया है। देखिए ये अमेजिंग मशीनें। दोस्तों इसी तरह की अमेजिंग मशीनों की वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं तो मशीन एंटर हॉबीज को सब्सक्राइब कर दें। साथ घंटी के बटन को दबाकर ऑल के ऑप्शन को जरूर सिलेक्ट करना। नंबर 1 रोड प्रिंटर। दोस्तों ये मशीन स्पेशल टफ टाइल लगाने के लिए बनाई गई है। बड़ी सफाई से टाइल लगाती है ये मशीन। इस मशीन को ऑपरेट करना काफ़ी आसान है। रोड प्रिंटर से 4, 5 और 6 मीटर तक की सड़क को बना सकते हैं। इसके लिए आपको मशीन पर चौड़ाई एडजस्ट करनी होगी। ये मशीन 300 स्क्वायर मीटर रोड एक दिन में बना सकती है। ये 13 फीट रोड सिर्फ 1 मिनट पर स्पीड से बनाती है। इस काम के लिए सबसे पहले इस मशीन के अंदर ईंटों को डाला जाता है। जो ये मशीन इन ईंटों को बड़ी सफाई से ज़मीन पर बिछाती जाती है। इसके बाद जो बेहतरीन रोड बनकर तैयार हो जाता है। दोस्तों ऐसे लगता है जैसे किसी ने रोड को प्रिंट किया हो। नंबर 2 ड्रैगन स्क्रीड। दोस्तों ड्रैगन स्क्रीड को कंक्रीट की सड़क बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। बिजली से चलने वाली ये वह मशीन है जो सब ग्रेड और कंक्रीट दोनों को बराबर करने के काबिल बनाता है। ड्रैगन स्क्रीड एक पायदार मशीन है जिसको अमेरिका ने बनाया है और किसी भी मंसूबे को पाया तकमील तक पहुंचाने के लिए एक लाजवाब मशीन है। इस मशीन के दोनों अतराफ से 2-2 वर्कर काम करते हैं जो कंक्रीट को एडजस्ट करते हैं। ड्रैगन स्क्रीड को 22 फीट चौड़ा और 8 इंच गहराई तक कंक्रीट डालने के लिए एडजस्ट किया जा सकता है। किसी भी रवायती तरीके से ज़्यादा तेज़ी से अपने मंसूबे को मुकम्मल करने की सलाहियत रखता है। ड्रैगन स्क्रीड काम वर्कर के साथ ज़्यादा काम और बेहतरीन फिनिशिंग भी करता है। ड्रैगन स्क्रीड के हर एक बोर्ड में एक वाइब्रेटर के साथ एक वायरलेस रिमोट कंट्रोल आपको 5 मुख्तलिफ रफ्तार से कंपेन चलाने का इख्तियार फराहम करता है। सतह को हमवार करना और हर पास के साथ मटेरियल को स्टेबल करना। ये मशीन तेज़ी और सफाई के साथ ज़बरदस्त रोड बनाती है। नंबर 3 थर्स्टी कंक्रीट। दोस्तों ये कंक्रीट बुनियादी तौर पर इन जगहों पर इस्तेमाल होता है यहाँ पानी ज़्यादा मिकदार में जमा रहता हो। थर्स्टी कंक्रीट का बुनियादी इस्तेमाल रुके हुए पानी को ऊपर की सतह से ज़मीन की सतह यानी मिट्टी में मुंतकिल करना है। इसको 2015 में इजाद किया गया है। ये कंक्रीट सिर्फ 1 मिनट में 400 लीटर पानी जज़ब कर सकता है। थर्स्टी कंक्रीट दरअसल पानी को जज़ब नहीं करता बल्कि इसको ज़मीन में बहा देता है। थर्स्टी कंक्रीट को टॉप मिक्स प्रीमीबल से बना है। ये मटेरियल ग्रेनाइट के छोटे छोटे टुकड़ों से बना हुआ है जो एक साथ पैक हैं। रवायती कंक्रीट पत्थर, रेत, बाइंडिंग मटेरियल, सीमेंट वगैरह को मिलाकर पानी के साथ बनाते हैं और हाइड्रेशन के ज़रिए इस कंपाउंड को सख्त किया जाता है। नई कंक्रीट को 3 मुख्तलिफ डिज़ाइनों में इस्तेमाल किया जा सकता है। हर एक को 2 लेयर से बनाया गया है। ये कंक्रीट बारिश का पानी, सैलाब और तूफान के पानी को बड़ी आसानी से ज़मीन में बहा देता है। नंबर 4 रोड प्रिंटर। दोस्तों ये मशीन रोड लाइन मार्किंग को पेंट करने के लिए यूज़ की जाती है। ये मशीन चंद सेकंडों में सड़क के निशानों को पेंट कर सकती है।
इसको बेलारूस की कंपनी स्टेम ने बनाया है। ये मशीन मुख्तलिफ साइजेस में आती हैं, जैसा कि हाईवे और अंदरूनी शहर की सड़कों की मार्किंग के लिए काम में लाया जाता है। ये एक स्पेशल पेंट को स्प्रे करती है। इसमें थर्मोप्लास्टिक्स मटेरियल और रिफ्लेक्टर ग्लास यूज होता है। इससे रोड लाइन ज्यादा अरसे तक चलती है। इसके साथ रात को ये वाज़े नजर आती है। रोड लाइन मार्किंग मशीन को किसी भी सिमत जाने के लिए 2 कंट्रोल हैंडल लगे होते हैं। हैंडल स्प्रे गन स्टार्ट और स्प्रे करना, रोकना वगैरह। दोस्तों इसके अलावा ये कंपनी मुख्तलिफ किस्म की रोड प्रिंटर मशीनें बनाती है, जिसमें शामिल है बगैर ड्राइवर से चलने वाली रोड प्रिंटर और बड़ी रोड के लिए ये वाला रोड प्रिंटर, जो ख़ास तौर पर हाईवेज के लिए इसे इस्तेमाल किया जाता है। नंबर 5, पेवमेंट प्रिजर्वेशन मशीन। दोस्तों हमारे यहाँ बनने वाली सड़कें अक्सर टूट फूट का शिकार हो जाती हैं। इसे तोड़कर दोबारा बनाया जाता है। रोड की कंस्ट्रक्शन और मेंटेनेंस के लिए एक ऐसी इजाद है जिससे सड़क को सही करने के लिए सड़क की पुरानी लेयर को हटाने की जरूरत नहीं पड़ती। इसमें एस्फाल्ट कंक्रीट का इस्तेमाल किया जाता है। सड़क की एक लेयर लगाने के लिए ये लिक्विड यूज किया जाता है, जिसमें शामिल है एक्रेलिक, पॉलीयूरीथीन, दूसरे पॉलीमर और सर्फेक्टेंट्स वगैरह। सड़क के ऊपर वाले हिस्से को अच्छी हालत में रखने का आसान तरीका यही है। दोस्तों ज्यादा देर तक महफूज रखने के लिए सड़क को पेंट का स्प्रे किया जाता है। लिक्विड से भरा हुआ एक बड़ा टैंक आहिस्ता आहिस्ता सड़क के साथ चलता है। स्प्रे के जरिए रोड की एक लेयर को बनाया जाता है, जिससे पानी, हवा और नमी वगैरह से सड़क को कोई फर्क नहीं पड़ता और सड़क ज़्यादा देर तक कारआमद रहती है। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट्स बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा। ऐसी ही ज़बरदस्त मशीनों की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दो। वीडियो को शेयर और लाइक करना मत भूलिएगा। दोस्तों मैं आपको मिलता हूँ अगली वीडियो में। तब तक अपना और अपने प्यारों का रखिए बहुत सारा ख्याल और मुझे दीजिए इजाज़त।